केरल के अलाप्पुझा जिले के एडथवा ग्राम पंचायत और चेरू थाना ग्राम पंचायत क्षेत्र में पाली गई बतखों से बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है। भोपाल में स्थित लैब में जब मरे हुए पक्षियों के सैंपल भेजे गए तो इनमें एवियन इन्फ्लुएंजा यानी H5N1 बर्ड फ्लू की पुष्टि होने पर अब 21,000 पक्षियों को मारा जाएगा। WHO द्वारा 1 जनवरी 2003 से 26 फरवरी 2024 तक H5N1 बर्ड फ्लू के 887 मामले दर्ज किए गए। इसमें से 462 लोगों की मृत्यु हो गई। इसे कोरोना से 100 गुना ज्यादा घातक माना जा रहा है। हालांकि ज्यादातर एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस इंसानों को संक्रमित नहीं करते हैं, लेकिन H5N1 और H7N9 से इंसानों को संक्रमित रहने का खतरा रहता है। भारत में इसके रोकथाम के लिए रैपिड एक्शन फोर्स का गठन किया जा रहा है और इस रैपिड एक्शन फोर्स द्वारा बीमारी से निपटने की तमाम तैयारियां की जाएंगी।